गेहूं का दलिया नंबर 1। अभी कई भाइयों के फोन आएंगे, गेहूं का दलिया कितना भाई? आपके पशु के भी ऊपर आपने देखना है कि 2 kg या 1 kg या 3 kg खिला सकते हो। तो जो नॉर्मल पशु होते हैं 2 kg तक गेहूं का दलिया उसको चल जाएगा। जो ज्यादा हैवी पशु है उसको 3 kg भी दलिया कर सकते हो। और भाई उसके बाद है चने का दलिया भाई। मतलब चने को जो चना होता है उसको चूरी टाइप हो जाता है, तो उसको भी हम उसके अंदर ही मिक्स कर सकते हैं। उसके बाद गेहूं का दलिया हो गया और जौ का दलिया। तीनों, जौ, दलिया और चना, तीनों को आप पकाना भाई, कच्चा नहीं देना, सावधानी।